रायबरेली के बचरावा थाना क्षेत्र के इचौली ग्राम सभा में बचरावा मोरावा मार्ग पर एक साइकिल सवार बालिका की मोटरसाइकिल से आमने सामने की टक्कर से 4 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें स्थानीय लोगों की मदद से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, जहां इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि प्राप्त जानकारी के मुताबिक दिनेश कुमार यादव 42 पुत्र शंकर यादव पत्नी नीलम यादव एवं पुत्री आरती यादव निवासी हैदरगढ़ बाराबंकी के साथ मोटरसाइकिल से मोरावा की ओर जा रहे थे कि तभी सामने से जाफरी पुत्री अफसर अली निवासी इचौली, जो कि विवेकानंद कॉलेज में कक्षा 12 की छात्रा है, साइकिल से विद्यालय जा रही थी। उसकी साइकिल और मोटरसाइकिल सवार में आमने सामने की जोरदार टक्कर में चारों लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों की सूचना पर चारों घायलों को एम्बुलेंस की सहायता से सीएचसी बछरावा लाया गया, जहां पर चोटिलों का इलाज चल रहा है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में बताया यह जा रहा है कि 2 चोटिलों की स्थिति गंभीर होने के कारण उन्हें जिला अस्पताल के लिए रेफर किया जा रहा है। आइए देखते हैं रायबरेली से हमारे संवाददाता मुकेश श्रीवास्तव की यह रिपोर्ट।